नमस्कार आप देख रहे हैं डेली बस इंडिया और आज आपके सामने एक कविता में लेकर आई हूँ अभी मुंडे की कविता है और मेरी पसंदीदा कविताओं में से एक है करण के उपड़े कविता है चले सुनते हैं पांडवो को तुम रखो मैं कौर वो की भीड से तिलक्ष कस के बीच में जो तूटे ना वो रीड में सूरज का अंश हो के फिर भी हूँ अच्छूत में आरे वर्ट को जीत ले ऐसा हूँ सूत पूत में आउ मैं बताओं महा भारत के सारे पात्रिये भोले की सारी लील अथी किशन के हाथ सूत्र थे बलशाली बताया जिससे वो सारे रौजपूत्र थे काबिल दिखाया बस लोगों को ऊची गोत्र के सोने को पिगला कर डाला चोन तेरे कंठ में नीच जात हो के की आवे दुका पठंत में यही था गुनाह तेरा तुसार्थी का अंश था तो क्यू छुपे मेरे पीछे में भी उसी का बंश था उच नीच की ये जड़ वोहंकारी द्रोण था वीरों की उसकी सूच में अर्जुन के सिवा कौन था माना था माधव को वीर तो क्यू डराई कलब इसे मांग के अंगूठा क्यू जताया पार्त भव है रत पे सजाया जिसने कृष्ण हनुमान को योधाओं के युद्ध में लड़ाया भगवान को नंद लाल तेरी ढाल पीछे अंजने थे नियती का ठोर थी कि दोनों वंदनीय थे उचे उचे लोगों में मैं ठहरा छोटी जात का खुद से ही अंजान ना में घर का न घाट का सोने साथा तन मेरा अभेद मेरा अंग था कर्ण का कुंडल चम का लाल नील रंग का सोने साथा तन मेरा अभेद मेरा अंग था कर्ण का कुंडल चम का लाल नील रंग का इतिहास साक्ष है योध मैं निपूर था बस एक मजबूरी थी में वचनों का शौकीन था अगर ना दिया होता वचन वो मैंने कुंती माता को पांडवों के खून से मैं धोता अपने हाथ को सामदाम दंड भेद सूत्र मेरे नाम का गंगमा का लाडला में हाम खाबद नाम था कौर वो से होके भी कोई कर्ण को न भूलेगा जाना जिसने मेरा दुख वो कर्ण कर्ण बोलेगा भासकर पिता मेरे हर किरण मेरा स्वन है वन में अशोक में तू तो खाली पर्ण है कुरक्षेतर की उस मिट्टी में मेरा भी लहू जीन है देख चान के उस मिट्टी को कड़ कड़ में कर्ण है झाल